Welcome class 9th student. Today we are going to start with computer system lecture 2nd. Now the first topic is units of memory. In previous class we have discussed about memory unit. Now we are going to talk about units of memory, that means measuring unit of memory. As they are distinctive unit in gauge each other or each things, regardless of whether it is fluid, material, gas, etc. Similarly, a personal computer, its memory is also measured with the help of some measurement units. A computer data store is often referred to as its memory consists of mechanism that is able to record and hold digital data. You know that a CPU processes the data as per the instruction given to it and then give us the final result. For example, if we want to multiply two numbers, say 5 and 8, computer first read those data and then multiply both of them, that means 5 to 8, and then give us result as 40. To hold the data and instruction during processing, a CPU needs to have a temporary storage place, that is known as memory. A memory unit is a peripheral storage of computer. It is measured or it is a measure of information that can be put away in the computer unit. This storage capacity is expressed in terms of bytes. But the smallest unit of memory is bit, B-I-T. B-I-T stands for bit. It is short form of BI, binary, and digit ka last letter T, binary digit. Now if you see about this table, these two tables are given, the smallest unit is by bit, then after comes nibble. Nibble means group of 4 bit, that means 4 bit is equals to 1 nibble, then 8 bit is equals to 1 byte. 1024 bytes means 1 kilobyte. 1024 kilobyte means 1 megabyte. 1124 megabyte is equals to 1 gigabyte. 1024 gigabyte, 1 terabyte. And 1024 terabyte is 1 petabyte. So these are the memory units that are available nowadays. Now, next thing is ALU. Next part of the CPU is ALU. ALU stands for arithmetical and logical unit. It performs all arithmetical and logical operation of the computer like addition, subtraction, multiplication, division, etc. At the same time, logical operations such as greater than, less than, greater than equal to, less than equal to, all are carried out with the help of arithmetical logical unit. दूसरे शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि ALU वो पार्ट है आपके कंप्यूटर का, CPU का, जो एक्चुअल प्रोसेसिंग करता है या कराता है. मतलब जितने भी कैलकुलेशन होते हैं वो सारे के सारे ALU का यूज़ करके होते हैं. नेक्स्ट इज कंट्रोल यूनिट. दिस यूनिट कंट्रोल्स द ऑपरेशन ऑफ एवरी अदर कंपोनेंट ऑफ द कंप्यूटर सिस्टम. जितने भी आपके सिस्टम में कंपोनेंट्स हैं उन सबको कंट्रोल करने का काम हमारा CPU करता है. जैसे कीबोर्ड, माउस, हर चीज़ जो लगी हुई है कंप्यूटर से, CPU उसको कंट्रोल करता है. इट इज़ आल्सो टर्म्ड एज अ पायलट ऑफ द कंप्यूटर. इट आल्सो कंट्रोल द ट्रांसफर ऑफ डेटा एंड इंस्ट्रक्शन अमंग वेरियस यूनिट्स ऑफ कंप्यूटर इन ऑर्डर टू एग्जीक्यूट द इंस्ट्रक्शन. द कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर रिसीव सिग्नल फ्रॉम द कंट्रोल यूनिट. नाउ मूविंग टूवर्ड्स द नेक्स्ट टॉपिक, टाइप्स ऑफ कंप्यूटर बेस्ड ऑन द principle of operation. If we want to classify computer, we can classify computer on the basis of principle of operation and on the basis of principle of configuration and on the basis of their performance. So first of all, we'll talk about the types of computer on the basis of principle of operation. The computers are divided into three types: analog, digital and hybrid computer. First, analog computers. These computers can perform enormous mathematical operations simultaneously by manipulating and processing the data which were provided as input, such as weight, temperature, voltage, power and density.
An analog system works on continuous variables for purpose of mathematical computation. The result given by these computers is only approximate since they deal with quantities that vary continuously. एग्जाम्पल के तरफ आप ये देख सकते हो, ये एक एनालॉग कंप्यूटर है। जैसे आप देखो कभी स्पीडोमीटर होता है, स्पीड गन होता है जो ट्रैवल करने वाली चीज़ों की स्पीड को नापता है, ये एनालॉग कंप्यूटर का एग्जाम्पल है। टेम्परेचर मापने वाला थर्मामीटर या प्रेशर मापने वाला बैरोमीटर, ये एग्जाम्पल है एनालॉग कंप्यूटर का। नेक्स्ट इज डिजिटल कंप्यूटर। तो अ डिजिटल कंप्यूटर वर्क्स ऑन द प्रिंसिपल ऑफ बाइनरी डिजिट दैट इज 0 and 1 बाई काउंटिंग कंपेयरिंग एंड मैनिपुलेटिंग दीज डिजिट। ये दो डिजिट का कलेक्शन होती है 0 and 1, 0 मीन्स ऑफ 1 मीन्स ऑन। अ डिजिटल कंप्यूटर कैन परफॉर्म कॉम्प्लेक्स टास्क एंड प्रोवाइड मोर एक्यूरेट रिजल्ट एंड द रिजल्ट जनरेशन इज वेरी फास्ट। डिजिटल कंप्यूटर को हम दो पार्ट में क्लासिफाई कर सकते हैं, स्पेसिफिक पर्पज़ कंप्यूटर और जनरल पर्पज कंप्यूटर। स्पेसिफिक पर्पज़ कंप्यूटर वो डिजिटल कंप्यूटर होते हैं जिनका काम निर्धारित है, वो एक ही काम करेंगे। जैसे ATM है, तो ATM से आप केवल पैसा निकाल सकते हो, विड्रॉ कर सकते हो, आप और कोई काम नहीं कर सकते। वॉशिंग मशीन है, इलेक्ट्रॉनिक वॉशिंग मशीन है, ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन है, ये क्या है, ये भी एक डिजिटल कंप्यूटर है, इसमें आप केवल कपड़े धो सकते हो और कोई काम नहीं कर सकते। दूसरा है जनरल पर्पज कंप्यूटर। तो जो कंप्यूटर हम लोग अपने घर में यूज़ करते हैं, जैसे पर्सनल कंप्यूटर है, लैपटॉप है, या स्कूल में या कहीं और आपने देखा होगा, वो सारे के सारे जनरल पर्पज़ कंप्यूटर के केस में आते हैं। जनरल पर्पज़ कंप्यूटर जनरल वर्क करने के लिए यूज़ किए जाते हैं, इसमें एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर रन करते हैं जिनका काम आपके वर्क को ईज करना होता है। आप इसमें गेम खेल सकते हैं, वीडियो देख सकते हैं, एक्सेट्रा। थर्ड, हाइब्रिड कंप्यूटर इज परफेक्ट कॉम्बिनेशन ऑफ एनालॉग एंड डिजिटल कंप्यूटर। It accept analog signal, convert them to digital and process them in digital form. They are used for scientific application or controlling the industrial process. It generally has smaller memory than the purely digital computer like laptop. Like जो life support systems होते हैं hospital में use किया जाता है, ventilators होते हैं, उनमें भी जो computer लगे रहते हैं वो digital computer होते हैं, और एनालॉग कंप्यूटर दोनों का मिक्सचर होता है, इसीलिए उसको बोलते हैं हाइब्रिड कंप्यूटर। नाउ नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ कंप्यूटर बेस्ड ऑन कॉन्फ़िगरेशन। तो ऑन द बेसिस ऑफ कॉन्फ़िगरेशन वी कैन डिवाइड कंप्यूटर्स इन 4 पार्ट, माइक्रो कंप्यूटर, मिनी कंप्यूटर, मेन फ्रेम एंड सुपर कंप्यूटर। फर्स्ट ऑफ ऑल इफ वी टॉक अबाउट माइक्रो कंप्यूटर आर ऑल्सो नोन एज पर्सनल कंप्यूटर और PCs। दीज टाइप ऑफ कंप्यूटर यूज माइक्रो प्रोसेसर एंड द कॉस्ट आर वेरी लेस एंड देयर साइज आर ऑल्सो very small as compared to the rest type of the computer. The most popular type of personal computer are IBM PC and the Apple. While the IBM PC and IBM PC compatible computers are Windows operating system, Apple computer comes with Macintosh operating system known as macOS. Next is laptop computer. A laptop computer is a portable computer which usually weighs 4 to 12. Why it is known as laptop? Because we can put it in our lap. हम अपने गोद में रख सकते हैं, इसीलिए इसको हम बोलते हैं laptop. A laptop operate on a specific battery and does not need to be plugged like in desktop computer. अगर light चली भी जाए तो भी इसकी battery से ये कुछ देर तक backup देगा. बहुत सारी कंपनियाँ हैं जो laptop बनाती हैं, जैसे HP है, Dell है, Samsung, Lenovo, Sony, Apple, etc. अगला है नोटबुक कंप्यूटर। तो इट इज एक्सट्रीमली लाइट वेट पर्सनल कंप्यूटर। इट वेट्स अराउंड 5 to 6 pounds एंड इज स्मॉलर इन साइज देन अ लैपटॉप कंप्यूटर। अ नोटबुक डज नॉट हैव इंटीग्रेटेड DVD ड्राइव लाइक लैपटॉप। इट जनरली हैज अ स्मॉलर मेमोरी देन अ लैपटॉप। ये देखने में एकदम लैपटॉप जैसा दिखता है, लेकिन इसकी साइज कम होती है, इसकी प्रोसेसिंग पावर कम होती है, इसमें DVD का स्लॉट नहीं होता है, मतलब लेस फीचर्स होते हैं, इसलिए लेस फीचर होते हैं। इसको बनाया जाता है हल्का वेट में। देन आफ्टर टैबलेट PC। तो टैबलेट PC आई थिंक ऑल ऑफ यू नो अबाउट इट, टैबलेट्स जो हम लोग यूज़ करते हैं। डिफरेंस इसमें और लैपटॉप और बाकी चीज़ों में ये है कि ये टच स्क्रीन के साथ आता है और या पेन इंटरफेस के साथ आता है, और इसमें कीबोर्ड की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। नेक्स्ट है हमारा हैंड हेल्ड कंप्यूटर लाइक मोबाइल फोन डिवाइसेस। बताइए आपको, द स्मॉलेस्ट कंप्यूटर इज द हैंड हेल्ड कंप्यूटर, ऑल्सो कॉल्ड पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट और PDA। इट इज़ यूज फॉर शेड्यूलिंग अपॉइंटमेंट, स्टोरिंग डेटा, एट्सेट्रा।
देन आफ्टर एम्बेडेड सिस्टम्स. एम्बेडेड सिस्टम्स में क्या है, जो कार का स्टीरियो है या जो आपकी ऑटोमेटिक वॉच है, और दोज आर एम्बेडेड सिस्टम. एम्बेडिंग मतलब होता है एक सिस्टम के अंदर दूसरे सिस्टम को डाल देना. तो इट इज़ अ स्पेशलाइज कंप्यूटर सिस्टम विच इज़ अ पार्ट ऑफ लार्जर सिस्टम और मशीन. वर्चुअली एवरी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस विच इज़ डिजाइंड एंड मैनुफैक्चर टूडे हैज़ एन एम्बेडेड सिस्टम. टिपिकली एन एम्बेडेड सिस्टम इज प्लेस्ड ऑन अ सिंगल माइक्रो प्रोसेसर बोर्ड विच इज़ प्रोग्राम टू स्टोर इन रोम. नाउ नेक्स्ट है मिनी कंप्यूटर. तो दिस कंप्यूटर आर बिगर इन साइज एंड हैव हायर प्रोसेसिंग स्पीड एंड आर कॉस्टलियर दैन माइक्रो कंप्यूटर्स. द कैपेबिलिटीज ऑफ मिनी कंप्यूटर आर बेटर दैन पर्सनल कंप्यूटर. मिनी कंप्यूटर आर यूज इन बिजनेस, एजुकेशन एंड मेनी अदर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स. दीज कंप्यूटर्स आर मोस्टली डिजाइन टू हैंडल मल्टीपल टर्मिनल्स, हाउएवर सम आर ऑल्सो डिजाइन फॉर सिंगल यूजर. अगर हम इसके एग्जाम्पल की बात करें तो AS400 ये एग्जाम्पल है सबसे बड़ा मिनी कंप्यूटर का. देन आफ्टर कम्स टू मेन फ्रेम कंप्यूटर. तो दीज कंप्यूटर आर लार्ज दैन मिनी कंप्यूटर. देखो क्रम से बढ़ रहे हैं, माइक्रो सबसे छोटा, मिनी उससे बड़ा और मेन फ्रेम उससे बड़ा. दीज कंप्यूटर आर लार्जर दैन मिनी कंप्यूटर्स एंड अ मेन फ्रेम कंप्यूटर प्रोसेस डेटा एट अ वेरी हाई स्पीड विच इज़ मेजर्ड इन मिलियंस ऑफ इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड. दीज आर वेरी एक्सपेंसिव कंप्यूटर. मेन फ्रेम कंप्यूटर आर डिजाइन फॉर मल्टीपल यूजर, मतलब कई सारे यूजर एक साथ यूज कर सकते हैं. ये डायग्राम में आप देख सकते हो कितने बड़े कंप्यूटर हैं ये. एंड इज यूज टू प्रोसेस अ वास्ट अमाउंट ऑफ डेटा क्विकली. बैंक, इंश्योरेंस कंपनी, मैन्युफैक्चरर्स, मेल ऑर्डर कंपनी, ऑल आर यूजिंग दीज काइंड ऑफ कंप्यूटर. IBM S9390 मेन फ्रेम इज द मोस्ट वी कैन से पावरफुल एंड वाइडली यूज मेन फ्रेम टाइप. लास्ट है सुपर कंप्यूटर. द लार्जेस्ट कंप्यूटर आर द सुपर कंप्यूटर. दीज आर द मोस्ट पावरफुल, द मोस्ट एक्सपेंसिव एंड द फास्टेस्ट कंप्यूटर इन द वर्ल्ड एंड आर कैपेबल ऑफ प्रोसेसिंग ट्रिलियंस ऑफ एग्जीक्यूशन इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड. दीज कंप्यूटर आर यूज बाई गवर्नमेंट एजेंसी सच एज इंडियन रिवेन्यू सर्विस IRS, नेशनल वेदर सर्विस, वेदर फोरकास्टिंग सिस्टम्स एंड नेशनल डिफेंस एजेंसी NDA, इसरो एटसेट्रा. एग्जाम्पल्स की बात करें तो CRE-1, CRE-2, कंट्रोल डेटा, Cyber 205, इंडिया का है परम एटसेट्रा आर एग्जाम्पल ऑफ सुपर कंप्यूटर. नाउ नेक्स्ट टॉपिक इज कंप्यूटर परफॉर्मेंस. तो देखो कंप्यूटर की परफॉर्मेंस हम नाप सकते हैं ऑन द बेसिस ऑफ फ्यू फैक्टर्स. द फर्स्ट वन इज CPU स्पीड. CPU स्पीड एक्चुअली द CPU क्लॉक स्पीड इज मेजर्ड इन हर्ट्ज. इट इज ऑल्सो कॉल्ड क्लॉक रेट. दैट मीन्स द स्पीड इज मेजर्ड ऑफ हाउ मेनी क्लॉक साइकिल अ CPU कैन परफॉर्म पर सेकेंड. फॉर एग्जाम्पल अ CPU विद अ क्लॉक स्पीड 2 GHz कैन परफॉर्म 2 crore क्लॉक साइकिल पर सेकेंड. द हायर द स्पीड मीन्स द फास्टर टास्क परफॉर्मेंस ऑफ CPU लाइक कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन और मूविंग डेटा फ्रॉम एंड टू द रैम. सेकेंड थिंग इज रैम. इफ द अमाउंट ऑफ रैम इज लार्ज इनफ टू होल्ड इंफॉर्मेशन इन इट, दिस मे रिजल्ट इन फास्टर परफॉर्मेंस. फास्टर CPU मे बेटर परफॉर्मेंस. कॉम्प्लेक्स एंड हैवी परफॉर्मेंस हाई यूटिलिटी सिस्टम गेमिंग कंसोल रिक्वायर्स लार्ज साइज ऑफ रैम. और साइज मतलब ये नहीं कि उसकी फिजिकल साइज बढ़ाएं, उसकी मेमोरी को हम बढ़ाएं, 4 GB, 8 GB, 16 GB, 64 GB एंड सो ऑन. नेक्स्ट इज हार्ड डिस्क. द साइज एंड स्पीड ऑफ हार्ड डिस्क इज ऑल्सो वेरी क्रूशियल टू अ कंप्यूटिंग डिवाइस. द फास्टर द स्पीड बेटर विल द ओवरऑल परफॉर्मेंस. नाउ नेक्स्ट टॉपिक इज एन ओवरव्यू ऑफ कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी. पहली चीज़ जो इसके अंदर आती है वो है ईमेल. सबको पता है इलेक्ट्रॉनिक मेल ये सबसे बिगेस्ट एसेट है आपके कंप्यूटर नेटवर्क का और कंप्यूटर्स का, जिसका यूज़ करके आप इंस्टेंटली मैसेजेस को भेज सकते हैं. दूसरा है टेक्स्ट मैसेजिंग, जिसको बोलते हैं शॉर्ट मैसेज सर्विस या SMS या सिंपल टेक्स्टिंग, जिसका यूज़ करके आप टेक्स्ट मैसेज 1 mobile phone डिवाइस से अदर डिवाइस पर भेज सकते हैं. फिर है चैटिंग. तो चैट ऑनलाइन कन्वर्सेशन होता है जिसमें हम इंस्टेंटली मैसेजेस को सेंड कर सकते हैं और दूसरे से मैसेज को रिसीव कर सकते हैं. इवन हम टाइपिंग बहुत लोग ज़्यादा प्रेफर करते हैं बात करने से.
स्पीकिंग से ज़्यादा टाइपिंग को प्रेफर करते हैं क्योंकि ये इंस्टेंटेनियस होता है, बहुत आराम से हो जाता है और कन्फ्यूजन भी नहीं होती है। नेक्स्ट है हमारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, तो इट इन्वॉल्व द यूज़ ऑफ वीडियो कैमरा कनेक्टेड टू और मोर कंप्यूटर्स, इसके अंदर माइक्रोफोन होता है और वीडियो कैमरा होता है जिसके आधार से हम आराम से फेस टू फेस कम्युनिकेशन करते हैं। देखो डिफरेंस यहाँ याद रखना जरूरी है, वीडियो कॉलिंग में जब दो पार्टिसिपेंट एक दूसरे से बात कर रहे हैं वीडियो कॉलिंग है, और अगर नंबर ऑफ पीपल एक साथ कम्युनिकेट कर रहे हैं दो से अधिक हैं तो ये वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग है। बहुत बड़ा एडवांटेज इसका ये है कि हमें फिजिकली लोकेशंस पे नहीं जाना पड़ता है और हम कम्युनिकेट कर सकते हैं। देन आफ्टर नेक्स्ट है हमारा ब्लॉग्स, द वर्ड ब्लॉग इज कम फ्रॉम वेब लॉग बिकॉज अ ब्लॉग कंसिस्ट ऑफ साइंड एंड डिटेल्ड लॉग ऑफ इंडिविजुअल पोस्टिंग। अ ब्लॉग इज एन ईजी टू क्रिएट वेबसाइट दैट इज अलाउ द यूजर टू शेयर देयर थॉट्स विद अदर वर्ल्ड। ट्विटर सबसे बड़ा एग्जाम्पल है माइक्रो ब्लॉगिंग का, जो ब्लॉगिंग का ही एक पार्ट है। जो लोग ब्लॉगिंग करते हैं उनको हम बोलते हैं ब्लॉगर। जो वेबसाइट होती हैं जो ब्लॉगिंग प्रोवाइड करती हैं उसको बोलते हैं ब्लॉगिंग वेबसाइट, और जो ये फिनामिना है इसको हम बोलते हैं ब्लॉगिंग। माइक्रो ब्लॉगिंग इसका एक पार्ट होता है जिसमें हम शॉर्ट ब्लॉग्स लिखते हैं, छोटे मैसेजेस और इमेजेस पोस्ट करते हैं, जिसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है ट्विटर। अगला है विकीज, विकीज इज ईजी टू यूज कोलाबरेटिव वेबसाइट ये ऑन विच द यूजर कैन शेयर और मॉडिफाई द कंटेंट डायरेक्टली फ्रॉम द वेब ब्राउजर। एज कम्पेयर टू अ ब्लॉग द कंटेंट इन विकी इज नॉर्मली क्रिएटेड विदाउट द डिफाइंड ओनर, एग्जाम्पल इसका सबसे बड़ा है विकीपीडिया, आई थिंक सबने इसको देखा जरूर है। देन आफ्टर न्यूज ग्रुप, अ न्यूज ग्रुप इज अ डिस्कशन प्लेटफॉर्म अबाउट अ पर्टिकुलर सब्जेक्ट, किसी एक सब्जेक्ट के लिए एक डिस्कशन प्लेटफॉर्म बनाया जाता है। इट कंसिस्ट ऑफ नोट्स रिटन टू अ सेंट्रल इंटरनेट साइट एंड रीडिस्ट्रीब्यूटेड थ्रू द यूजनेट, अ वर्ल्ड वाइड नेटवर्क ऑफ न्यूज डिस्कशन ग्रुप। इट इज़ अ प्लेटफॉर्म वेयर पीपुल कैन एक्सचेंज इंफॉर्मेशन ऑन एनी टॉपिक, सबसे बड़ा एग्जाम्पल है इसका यूजनेट, NNTP नेटवर्क ट्रांसफर प्रोटोकॉल सर्विसेज एक्सेट्रा। लास्ट है डॉक्यूमेंट एंड कैलेंडर शेयरिंग सर्विस, दे आर मेनी कोलाबरेशन टूल अवेलेबल ऑन द इंटरनेट विच हेल्प्स द यूजर टू क्रिएट शेयर मॉडिफाई देयर कैलेंडर इवेंट फाइल्स एक्सेट्रा विद ईच अदर। गूगल प्रोवाइड मेनी टूल्स एंड फीचर लाइक डॉक कैलेंडर फॉर्म्स एक्सेट्रा जो आप अपने मोबाइल फोन में भी देख सकते हैं। नाउ वी आर मूविंग टूवर्ड्स द एक्सरसाइज, देखिए ये एक्सरसाइज क्वेश्चंस आपको अपनी कॉपी में करने हैं। पहला है विच टाइप ऑफ कंप्यूटर डू इंडियन रेलवे यूज टू इंटरेक्ट विद कस्टमर्स फॉर द वेरियस ऑनलाइन फंक्शंस लाइक बुकिंग कैंसिलेशन शोइंग द करेंट स्टेटस एंड सो ऑन, तो इसका आंसर होगा मेन फ्रेम। I am a perfect combination of analog and digital computer. I accept analog signal, convert them in digital and process it in digital form. Whom am I? तो ये क्या है? Hybrid computer है। Rahul is working in National Research Center, which predicts the natural climate like earthquake, tsunami, etc. Which type of computer I is used these kind of research? Again, mainframe or supercomputer? Miss Khanna is a professor of English in university. She has to keep herself updated with the latest research in her field. She is not comfortable in using a keyboard. This type of computer you suggest? तो इसके लिए आप क्या सजेस्ट करोगे? टैबलेट पीसी। I am a component of CPU which perform logical operation. Identify me. ALU, arithmetical and logical operator. फिर शॉर्ट आंसर पर टाइप क्वेश्चन में देखिए, व्हाट आर द बेसिक ऑर्गेनाइजेशन ऑफ कंप्यूटर, डायग्राम है ड्रॉ कर लीजिएगा। मेंशन द थ्री कंपोनेंट ऑफ सीपीयू, इनपुट प्रोसेस आउटपुट। व्हाट आर द मेजर स्ट्रेंथ ऑफ अ कंप्यूटर, स्ट्रेंथ दिया है वीकनेस के साथ। नेम द टू टाइप ऑफ प्राइमरी मेमोरी, रैम रोम, यहाँ पे एक्चुअली रैम रोम की जगह पे आप प्राइमरी और सेकेंडरी मेमोरी, हाँ प्राइमरी में रैम एंड रोम एक्सप्लेन करेंगे। गिव द रियल लाइफ एग्जाम्पल ऑफ रैम रोम। Which unit is used to measure the speed of processor? Bit, byte, megabyte, kilobyte, etc. Name the storage devices that is part of secondary memory, hard disk, pen drive, CD, DVD, etc. Which is the smallest unit of memory? Bit. What is the full form of BIOS? Basic Input Output System. Name any two processor.
chip manufacturing company Intel, Celeron. Give the three example of input and output devices. I think you can do. Please इसको change कर लीजिएगा. Give any 10 example of input and output device. मुझे 10 चाहिए. Write any 5 characteristics of computer also given in the first pages of this lesson. Now, long answer type question. Explain any 2 limitation and characteristics of computer. How are computers used in the field of research and education? दिया है. How are computers used in field of sport and military? Explain the importance of computer in government sector and law enforcement. ये सारे के सारे एक ही topic से belong कर रहे हैं. What are the application of computer in engineering and manufacturing? Now, explain the input process and output cycle for the withdrawal of 2000 rupees from your saving account using ATM card. ये question आपके लिए है, आपको अपने mind से इसको draw करके बनाना है. कि फर्स्ट ऑफ ऑल आप बैंक में जाएंगे, एटीएम में जाएंगे, आप एटीएम कार्ड इंसर्ट करेंगे. तो फर्स्ट स्टेप वन, हैव इंसर्टेड द एटीएम कार्ड. देन एटीएम आस्क फॉर पिन नंबर, यू हैव इंसर्टेड द पिन नंबर. देन आफ्टर एटीएम आस्क फॉर द अकाउंट टाइप, तो आपने अकाउंट टाइप सेलेक्ट किया. फिर ऑप्शन दिया विड्रॉल का और बाकी ऑप्शन मिनी स्टेटमेंट का, यू हैव चूजन विड्रॉल. देन एटीएम आस्क यू फॉर द मनी, तो आपने 2000 टाइप किया और फिर उस आपने ओके किया, तो वो मशीन ने पहले पैसे गिने एंड देन वो आपको आपका एटीएम कार्ड रिटर्न किया, पैसे रिटर्न किया और स्लिप दिया. तो इसको अपने शब्दों में आप एक्सप्लेन करके लिखेंगे स्टेप बाय स्टेप. डिफरेंशिएट बिटवीन प्राइमरी एंड सेकेंडरी मेमोरी, आई थिंक इट इज़ क्लियर. वॉट इज़ द CPU, एक्सप्लेन द डिफरेंट पार्ट ऑफ CPU, ALU, CU, MU. What do you know about microcomputers? Explain any 2 type of microcomputer. Microcomputer दिया है, पहला type है. और इसके types में personal computer, mobile phone, handheld devices, laptop, notebook, etc. सब आ जाएंगे. Explain the most powerful category of computer, supercomputer. Okay? So this was your first lesson. Complete the assignment. Thank you.